अस्सलाम वालेकुम वीआर ये नई मशीनें हम अभी तैयार कर रहे हैं और इसमें मैं थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन करवाऊंगा। ये आप देख लें, ये हमने इसमें जो नाली इस्तेमाल की है वो सारी नाली 4 इंच इस्तेमाल की है। कस्टमर की डिमांड थी। हेड भी 4 इंच नाली से बना हुआ है। 10 गेज इसमें हमने 10 गेज की नाली इस्तेमाल की है। ये जो जगह है यहाँ पे हमारी बोतल आएगी। ये हमारा अप डाउन का सिस्टम है। इसमें हमने वर्म गियर लगाया है और इंतहा स्मूथ सिस्टम है। यहाँ से हैंडल से आप करेंगे। आगे देखें, मैं अभी आपको ज़रा नज़दीक से बताता हूँ। ये देखें, ये हैंडल पीछे लगा हुआ है, उसे घुमाएं तो आगे से ये चैन लगा हुआ है और डबल चैन आपको नज़र आ रहा है। ये गरारी और ये देखें, तो डबल चैन हमने लगाया ताकि ज़्यादा मजबूत रहे। इसके पीछे आपको यूनिवर्सल ब्रैकेट आपको नज़र आ रही है, बैरिंग ब्रैकेट होती है। और ये देखें, यहाँ से ये हमने यहाँ पे पिन लगाई है, स्टील की कील लगी हुई है डबल चैन में। और ये देखें, यहाँ से अब हमारी मशीन जो है वो सारी की सारी ऊपर भी जाएगी। सिर्फ एक तरफ से सारी मशीन ऊपर होती है। ये तो नीचे अगर आए तो ये देखें, नीचे दूसरी गरारी लगी हुई है और चैन यहाँ से फिर के ये वापस यहाँ पे जा रहा है। चैन अगर ढीला हो जाए तो यहाँ से आप चैन को टाइट भी कर सकते हैं। ये देखें, यहाँ से ये लॉक निकाल के, तो ये देखें इंतहा स्मूथ। ये देखें हेड ऊपर आ रहा है। ये देखें, तो इंतहा स्मूथली आप इसको ऊपर नीचे कर। इसका ये फ़ायदा है कि आप मशीन जहाँ पे रोकेंगे आपकी मशीन बिल्कुल वहीं पे रुक जाएगी। ये देखें, यहाँ पे रुक गई है। ये देखें, यहाँ पे रुक गई है, यहाँ पे रुक गई है। 1 मिलीमीटर का फ़र्क आपके साइज़ में नहीं आएगा। ये देखें, हैंडल लगा हुआ, हाथ से भी आप इसको चला सकते हैं। तो ये हैंडल है जिससे आप हाथ के साथ आप मशीन को चला सकते हैं। यार ये हमारी दूसरी मशीन है। इस मशीन में सारी चीज़ें वही हैं, सिर्फ इसमें एक्स्ट्रा चीज़ जो हमने लगाई है वो है, ये देखें, ये विंच ये लगा हुआ है। ये भी वर्म गियर है और ये नीचे ऊपर वाला जो अप डाउन वाला और नीचे ये रनिंग वाला है। तो ये देखें, नीचे चैन लगा हुआ है और ये व्हील को घुमाता है। तो इसको रनिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। ऐसे आप करेंगे तो मशीन आगे जाएगी और वापसी पे भी आप इसको वापस ला सकते हैं। इसका ये फ़ायदा है कि आपकी स्पीड कांस्टेंट रहेगी। वैसे तो आप धक्के के साथ भी आप चिराई कर सकते हैं, लेकिन धक्का यकसा नहीं होता। इससे आप की स्पीड बिल्कुल यकसा होगी। ये हमारी दूसरी साइड है, जो आज़ाद साइड है, उसको भी हमने बैरिंग पे लगाया हुआ है ताकि वो बैरिंग के साथ स्लाइड करके ऊपर नीचे जाए। उसके अलावा व्यूअर ये देखें, ये हमारी शाफट है और ये जो शाफट है तो ये स्टील की शाफट हम लगा रहे हैं। और ये देखें, एक शाफट ये है और दूसरी शाफट हमारी दूसरी साइड पे ये वाली शाफट है। तो ये देखें, ये भी स्टील की शाफट है, स्टेनलेस स्टील की। और ये जो हमारे व्हील अभी पड़े हैं, ये देखें, ये व्हील भी हम तैयार कर रहे हैं और इनकी जो बेल्ट वाली पुल्ली हैं वो भी साथ। और जो बेल्ट वाली पुल्ली है वो व्हील के साथ हम लगाते हैं, तो वो आप देखें, ये देखें बेल्ट वाली पुल्ली है। और ये अभी इसमें हमने काबले लगा रहे हैं, उसके सुराख डाले हुए हैं। इसमें आप देखें, ये आपको झरी नज़र आ रही है। ये और ये जो व्हील का ये जो साइज़ है, ये हम एक साइज़ रखते हैं, इसको इसमें फंसा देते हैं। जब हम इसको इसके ऊपर रखते हैं तो ये बिल्कुल जो हमारी पुल्ली है वो हिलती नहीं है, फंस जाती है। और नेट सिर्फ इसको जोड़े रखते हैं, यूँ हमारा सेंटर रहता है। तो ये देखें, ये इस तरह करके लगाएंगे। ये देखें, ये देखें, अभी ये देखें बिल्कुल हिल नहीं रही है, आगे पीछे ज़रा भी इसमें चाल नहीं है। इसे आप घुमाएं तो ये देखें घूम रही है लेकिन हिल नहीं रही है अपनी जगह से। तो इस तरह करके ये हमारा एक व्हील है जिसके साथ पुली लगेगी, दूसरा व्हील बगैर पुली के होगा। एक मशीन का ये व्हील है और दूसरी मशीन का ये वाला व्हील है। ये भी हमने इसी तरह तैयार किया है और ये पुली भी सारी हमने यहाँ पे ख़ुद ख़राद की है। तो ये 100% ख़राद होती है ताकि व्हील का बैलेंस ख़राब ना हो।
तो ये आप दूसरी पुली देखें। वीआर अगर आप भी मशीन बनवाना चाहते हैं तो मेरे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं और मशीन तैयार करवा सकते हैं। मशीन की बिल्कुल 1 साल की सर्विस वारंटी होगी और 1 माह की मनी बैग वारंटी होगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।